सभी को मेरी राम राम। आजकल हम देखते हैं कि मौसम के बदलाव की वजह से तो हमें खांसी की दिक्कत हो जाती है। किसी को सूखी खांसी हो जाती है, किसी को बलगम वाली खांसी हो जाती है और गले में खराश हो जाती है और गले में सूजन हो जाती है। तो हम आपके लिए लेके आए हैं आयुर्वेदिक दवाई। खांसी की आयुर्वेदिक दवाई है, 100% गारंटी के साथ आपकी खांसी का हमारे पास इलाज है। एक बार आप सेवा का मौका अवश्य दें। आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो, चाहे सूखी हो, चाहे बलगम वाली हो, चाहे कोई जुकाम की दिक्कत रहती हो, चाहे आपके गले में किसी प्रकार की खराश हो, तो आपकी इस खांसी का 100% गारंटी के साथ इलाज किया जाता है। मेरा नाम अमित नैन, गांव भी मेवाड़ा, और मेरा संपर्क सूत्र मोबाइल नंबर है 9728995826। केयर ऑफ बालाजी मेडिकल, दनौदा बस स्टैंड। नमस्कार, एक बार सेवा का मौका अवश्य दें। जय हिंद।